तो गाइज़ मैं सोचता रहता हूँ कि मुझे कोई क्यों नहीं सपोर्ट करता। गाइज़ मैं तो ठीक से वीडियो बनाता हूँ, अच्छे से वीडियो एडिट करता हूँ, फिर भी मुझे कोई नहीं देखता, कोई नहीं सपोर्ट करता। आप लोग ही बताओ गाइज़ मेरे वीडियो में क्या कमी है गाइज़, और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना गाइज़, वरना तो यूट्यूब मुझे छोड़ना पड़ेगा।